You came for this prayer meeting, and it was a challenging time for us, and God blessed us abundantly during that meeting. और पिछले महीने में जब प्रभु के दास हमारे बीच में जुड़े थे और हम सब के लिए बड़ा एक आशीषमय समय था और प्रभु के वचनों को हम सीख पाए थे. Apostle, your long years of experience and your personal commitment tonight, we believe that the Lord is going to speak to us again in a very powerful way. और आज रात हम विश्वास करते हैं कि प्रभु के दास के जीवन के अनुभवों के द्वारा पवित्र आत्मा सामर्थ्य रीति से हमसे बातचीत करने जा रहा है. So let's all gladly welcome Apostle David Lamb into our midst. क्यों न तालियों के साथ में प्रभु के दास डेविड लैम को हमारे बीच में हम स्वागत करें. Amen. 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 Well, thank you so much, Apostle Finny, and we are blessed to be here from England again in India on the Zoom. और विशेष आज इस सुंदर समय के लिए प्रभु को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ इंग्लैंड से आपके बीच में जुड़ने के लिए परमेश्वर ने एक सुनहरा पल हमारे जीवन में दिया है. Last time we were in with you, I was in with you. We were talking about the move of God. We were talking about the move of God coming in India and coming relatively soon. और पिछली बार जब मैं आपके बीच में जुड़ा था, हमने बातचीत की थी पवित्र आत्मा के चलन के बारे में. और विशेष भारत के अंदर प्रभु की आत्मा का चलन होने जा रहा है इस बारे में हमने कहा था. So October was mentioned, and so we're now in October still. So now we want to look and see what is actually happening in your ministry, in your part. और उस समय अक्टूबर महीने के बारे में मैंने बोला था, और ये अक्टूबर महीना आ चुका है, और मैं पता कर देखना चाहता हूं कि प्रभु आपकी सेवा में आपके द्वारा इन दिनों में क्या कर रहा है. Perhaps you could be kind enough to send a message, you know, right on the chat and tell us what, obviously you can only do a brief one, but tell us what's going on in your ministry, what's going on with the move of God with you. और पवित्र आत्मा आपको कैसे इस्तेमाल में ले रहा है, इंद्रों में आत्मा का चलन किस रीति से आप महसूस कर पा रहे हैं, आप हमें चैट करके सूचित कर सकते हैं. I'll start the ball rolling because my wife and I, we've been on a ministry trip to Poland with a team of six. We were there for 17 days and we saw God moving in a new way. और मैं और मेरी पत्नी एक समूह के साथ में पिछले 17 दिन से हम लोग पोलैंड में गए हुए थे, और वहां पर पवित्र आत्मा के अद्भुत चलन को हमने अनुभव किया. Salvations, healings, deliverances were going on all the time. उद्धार, चंगाइयां, छुटकारा बराबर प्रकट हो रहे थे. But what was very encouraging was a meeting where I took the evangelists that came from all over Poland. And it was a fired up meeting, and then they were going back to bring the fire to their respective parts of Poland. और उसमें एक सभा जहां पर पोलैंड के अलग अलग जगहों से मिशनरीज आए हुए थे, और उनके बीच में वचन की सेवकाई को करने के लिए पवित्र आत्मा की एक अग्नि में उपस्थिति को प्रभु ने उतारा. और मैं विश्वास करता हूँ कि पोलैंड के कई क्षेत्रों में प्रभु सामर्थ के साथ में उन अभिषिक्तों को इस्तेमाल में लेने जा रहा है. And when we were on the streets, and some of the churches we took out on the streets in the town centers, in the squares, in the parks, they hadn't been out before, and some of them hadn't been out for a long time either. और उन दिनों के अंदर जब मैं वहां पर अभी पोलैंड में था, और बहुत सारे कई मंडलियों को खुले में नगर के मध्य भागों के अंदर, पार्क के अंदर, ऐसे क्षेत्रों के अंदर मुलाकात करने के लिए प्रभु ने अवसर प्रदान किया जो आमतौर पर ऐसा होता नहीं है. काफी समयों के बाद में इमारतों से वे लोग बाहर निकल पाए थे. And we discovered that about 50% of the Polish people on the streets were open to the gospel, and in previous trips, many, many years ago, maybe only 10 or 20% were open. Something's changing.
50% now we would say we're open to the gospel. और अब हम ये महसूस कर पाए कि पहले से कहीं अधिक मात्रा में लोग सुसमाचार के लिए खुल चुके थे, सुसमाचार में रुचि दिखा रहे थे, ऐसा एक बदलाव हम पोलैंड के अंदर देख पाए. And there's I heard about this Roman Catholic priest who's filling the stadium with 60,000 people and 11 people have been raised from the dead. और एक रोमन कैथोलिक प्रीस्ट के बारे में मैंने सुना जो स्टेडियम्स के अंदर सभाएं चलाते हैं, हजारों की संख्या में भीड़ वहां जुटती है, लगभग 11 लोग जो मर चुके थे उन्हें जिलाने के लिए प्रभु ने उन्हें इस्तेमाल में लिया. And winning souls was not difficult, it was easy by the move of God, by the grace of God, it was easy. और परमेश्वर के अनुग्रह के कारण, पवित्र आत्मा के चलन के कारण लोग प्रभु को बड़ी आसानी से स्वीकार कर रहे थे. And then this last weekend, we went to the city of my birth, which is London, and we went to a Filipino church in London, which is their 22nd anniversary for their church. और पिछले सप्ताह लंदन मार्गबर्ग में दूसरी कलीसिया के अंदर हम गए थे, जहां पर उनका 22वां वार्षिक जो अधिवेशन हो रहा था. I'd say even more powerful than Poland, we saw salvations, we saw healings, we saw the fullness of the Holy Spirit. There was a good number of them speaking in tongues for the first time, being baptized in the Holy Spirit. It was a move of God taking place on the Friday, Saturday, and the Sunday. It was just wonderful to be part of it. और उन सभाओं के अंदर पवित्र आत्मा के और गहरे चलन को हम लोग अनुभव कर पाए. बहुत सारे लोगों ने प्रभु की उपस्थिति को महसूस किया. आत्मा में नई भाषा में पहली बार प्रभु की स्तुति करते हुए देखने का अवसर परमेश्वर ने पिछले दिनों में दिया. But I want to know what's happening where you are. लेकिन मैं जानना चाहता हूं कि आप जहां पर है वहां पर क्या हो रहा है. And I'm hoping that you will be able to communicate through the chat. और मैं आशा करता हूं आप में से कुछ लोग चैट के अंदर आप बताएंगे कि इंद्रों में प्रभु आपको कैसे इस्तेमाल में ले रहा है. Okay, so I want to talk about the fire of God. आज परमेश्वर की आग उस विषय के बारे में मैं सिखाना चाहता हूं. As we go into the message, I'm going to talk about the fires of God in the Bible. और आज इस संदेश में बाइबल के अंदर परमेश्वर की आग उस विषय को मैं आपको समझाऊंगा. And perhaps you already know how many fires are mentioned in the Bible. How many different kinds of fire is mentioned in the Bible? और हो सकता है आप में से अधिकांश लोग या कई कुछ लोग जानते होंगे कि किन किन प्रकार की अग्नि के बारे में बाइबल के अंदर हम देखते हैं. I was working with one apostle in a big church of more than 1,000. I was his evangelist. When I moved on to become a pastor over in the town I'm in now, and I met him for breakfast, and he asked me this question. He just looked me in the eyes and he said, "Have you still got the fire?" और कई सालों पहले की बात है. एक प्रभु के दास के साथ में मिलकर जब मैं सेवकाई कर रहा था और उस समय उन प्रभु के दास ने एक सवाल मुझसे पूछा था जब हमारी मुलाकात हुई थी कि क्या अब भी तुम्हारे अंदर परमेश्वर की आग है. Whatever label God gives you or people give you, let me ask you the same question. Have you still got the fire? आपके नाम के आगे चाहे पद कुछ भी लगा हो, शीर्षक कुछ भी लगा हो, लेकिन एक सवाल आज रात में आपसे पूछना चाहूंगा, वो यह है, क्या परमेश्वर की आग आपके अंदर है? Fire is combustible. और आग ज्वलनशील होता है. Fire spreads. आग फैलता है. You see, if the people are not awake, यदि लोग, yeah, if the people are not awake, यदि लोग जागृत न हो तो maybe we need to look at ourselves first before we even look at the people. हमें लोगों की ओर देखने से पहले हमें अपने अंदर झांकना जरूरी है. Guaranteed, if you and I have the fire, the people are going to catch that fire. यदि मेरे और आपके अंदर वो आग है तो लोग उस आग को अनुभव करने जा रहे हैं. Okay, so we're looking Matthew 3 verse 11 and 12 first. We'll look at the fire there mentioned in Matthew 3, 11 and 12. We can read it. Matthew रचित सुसमाचार तीसरा अध्याय उसका 11 और 12 मैं आपके लिए पढ़ूंगा. मैं तो पानी से तुम्हें मन फिराव का बपतिस्मा देता हूं, परंतु जो मेरे बाद आने वाला है वो मुझसे शक्तिशाली है,
मैं उसकी जूती उठाने के योग्य नहीं। वह तुम्हें पवित्र आत्मा और आग से बपतिस्मा देगा। उसका सूप उसके हाथ में है और वह अपना खलिहान अच्छी रीति से साफ करेगा और अपने गेहूं को तो खत्ते में कट्टा करेगा, परंतु भूसी को उस आग में जलाएगा जो बुझने की नहीं। Amen. So the first thing we're looking at in this scripture is that Jesus is the one who baptizes with power and fire. और पहली बात जो हम यहाँ पर इस पद से समझ सकते हैं कि प्रभु यीशु मसीह आग से और सामर्थ्य से पवित्र आत्मा से बपतिस्मा देने वाला है। So we know the power in the Greek is dynamite, dunamis power. We know that it's explosive power. और सामर्थ के लिए यूनानी भाषा में जो शब्द इस्तेमाल में लिया गया है वह है dunamis, अर्थात विस्फोटक सामर्थ। That's why when the power of the Holy Spirit is around, it's not the same as if we're just going through the motions, just doing a service. और वही कारण है जहां पर पवित्र आत्मा की आग उतर आती है वहां पर सब कुछ जैसे पहले चल रहा था वैसे नहीं चलेगा, वहां पर एक हलचल मचेगी, एक बदलाव वहां पर आएगा। Amen. If the people know what to expect in your service, I wonder whether the power is there, because the power does unpredictable things. और आज रात को मैं कहना चाहूंगा यदि सब कुछ आपकी आराधना के अंदर आपकी सेवकाई में सामान्य रीति से क्रमबद्ध तरीके से चल रहा है तो एक संदेह का चिन्ह वहां पर उठता है, क्योंकि जब पवित्र आत्मा कार्य करता है अपने आप में वह अतुल्य होता है और हर बार कुछ हट कर कार्य प्रभु वहां पर करता है। Somebody recently said, because we were pastoring this particular church for 20 years as the senior pastors, and somebody once said, we never really knew what was going to happen in the service. और हम जिस कलीसिया में पास बानी कर रहे लगभग पिछले 20 साल से, पिछले दिनों में किसी ने इस प्रकार से कहा कि हर बार हमें नहीं मालूम कि इस बार क्या होने जा रहा है। Amen. Amen. One of the things, I don't know, in my spirit, I'm just pass on to you, because I've seen sometimes where the anointing is flowing on the praise and the worship, and because somebody's keeping time schedule, they got their program, they will just cut across the anointing. और मैं आपको मेरे जीवन के अनुभवों से बताना चाहूंगा, कई बार क्या होता है आराधना में पवित्र आत्मा का एक असाधारण बहाव होता है, लेकिन हम समय के अंदर सब चीजों को रोकने के चक्कर के अंदर हम क्या करते हैं, उस प्रवाह को हम रोक देते हैं। I'm not talking about extending meetings in the flesh. और मैं शरीर में आपके सेवकाइयों को कई घंटा करने के बारे में मैं नहीं कह रहा। But when a glory cloud came into our church, we worshiped God for 2.5 hours and it was like 5 minutes. लेकिन प्रियो, जब पवित्र आत्मा की आग कलीसियाई आराधना में उतर आती है आप घंटों आराधना करते हैं, लेकिन आपको लगता है कुछ 5-6 मिनट ही आपने आराधना की है, ऐसा आपको लगता है। It's being open to the agenda of God rather than the agenda of man. और प्रियो, मनुष्य की कार्य योजना के आधार पर नहीं, लेकिन परमेश्वर की कार्यसूची के कार्य योजना के आधार पर हमारी आराधनाएं चलनी है। Hallelujah. And so when the move of God starts, God is looking that we would actually find out what his agenda is, even how he wants the ministry to go in any given service, he will instruct us. और प्रियो, जब पवित्र आत्मा का अग्नि का चलन होता है यह जरूरी है कि हम प्रभु क्या करना चाह रहा है, पवित्र आत्मा किस दिशा में बहना चाह रहा है उसको समझे और उसके अधीनता में हम अपने आप को समर्पित कर दें। I was working for one senior pastor and we as his leaders, he would always ask us afterwards, okay, let's evaluate the service. What was of the Holy Spirit? What did we miss? What can we improve on? How did this go? Come on, let's discern in the spirit. And we used to work it out together how we were going to improve on the flow of the Holy Spirit in the meeting.
और मैं एक प्रभु के दास के साथ में जब सेवा करता था और वे प्रभु के दास अक्सर इस प्रकार से कहा करते थे, एक सभा के बाद में लोगों से पूछा करते थे, सेवा सहकर्मियों से पूछा करते थे कि कैसे सब कुछ हुआ, पवित्र आत्मा का प्रवाह किस रीति से था, किन किन बातों के कारण आत्मा का प्रवाह रुक गया, ऐसी बातों की चर्चा खुले मन से वहां पर वो किया करते थे। Amen. And so he says that Jesus will baptize us with power, dynamite power and fire. और यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह सामर्थ्य और आग से बपतिस्मा देंगे। When we're looking at the fire, we can see that this particular emphasis in the scripture is a cleansing fire. और आग के बारे में जब हम वचन में देखते हैं, हमें शुद्ध करने वाली आग ऐसा हम पाते हैं। It was said it will burn up the chaff. It will burn up that which is not of the wheat, that which we're not going to use. And then, of course, that will get burned up, and then we have the genuine article. और हम यहाँ देखते हैं कि वह आग जो भूसी को जला देती है और गेहूं को बचा के रखती है, ऐसा हम यहाँ पर देखते हैं। I won't ask for a show of hands, but how many of us need something burnt up, some dross, some rubbish, some sin, some things in us that need to be burned up by the fire, the cleansing fire of Jesus. आज रात कितने लोग हैं प्रभु यीशु मसीह की उस आग के द्वारा जो हमें शुद्ध करता है, आप चाहेंगे प्रभु आपकी शुद्धिकरण की आग मेरे जीवन की भूसी को, उन पापों को, उन गंदत आदतों को आज रात जला देने पाए, कितने लोग अपने आप को सौंपने के लिए तैयार हैं? We had an apostle who came to our church and in the middle of his preaching he stopped and he pointed at me. और एक प्रभु के दास एक हमारी मंडली में आए और एक आराधना सभा के मध्य में उन्होंने मेरी ओर उंगली उठाकर कहा। He said, "If Dave breaks through, the church will break through." और उस प्रभु के दास ने कहा, यदि आप एक कदम बढ़ाएंगे सही रीति से, कलीसिया के अंदर आत्मा का आग फैलेगा। And he said, "To the depth of the breakthrough that you have, Dave," he told me. He said, "The church will break through in the same depth." और उस प्रभु के दास ने कहा कि जितनी गहराई में आप कदमों को रखोगे, उतनी गहराई में आपकी मंडली को प्रभु लेके जाए। Okay, time to evaluate, and we're going to make our first prayers. और ये समय है एक मूल्यांकन करने का, अपने अंदर झांकने का। I was driving the car on the motorway here in the UK, and the red lights came on. और मैं गाड़ी चला रहा था हाईवे के अंदर और रेड लाइट जब आ गया। When the red light comes on, you're supposed to stop. और लाल बत्ती आते ही गाड़ी को रोकना है। And I thought, I'm going to try and run for the garage. और मैं गाड़ी लेके आगे जाने का प्रयास कर रहा था। And I melted the top of the engine, diesel engine. It melted because there's no oil in there. और उस इंजन के अंदर ऑयल ना होने के कारण वो इंजन सही रीति से कार्य नहीं कर रहा था। Sometimes with our Christian life, a red light comes on. और प्रियो मसीही जीवन के अंदर भी ठीक इसी रीति से जब लाल बत्ती जलती है, Definitely will come on if we are empty of the Holy Spirit's power. और वह क्या संकेत दे रहा है? पवित्र आत्मा की सामर्थ के क्षेत्र में आप खाली हो चुके। What does it look like if we begin to run on empty? आप खाली भागने का प्रयास करोगे, ईंधन रहित भागने का प्रयास करोगे तो कैसा होगा? I find myself getting impatient. और मैं बेचैन होने लगा। You know the Bible says love is patient. बाइबल में है प्रेम धीरजवंत है। Impatience, irritability is an indication that I'm not full of the Holy Spirit on that day. और जब आप बाट जो होते हैं, यदि आप उस समय बेचैन हो जाते हैं, आपको सही नहीं लग रहा, इसका अर्थ यह है पवित्र आत्मा का भराव पूरी रीति से आप में नहीं है। Come on, if the light is showing red, something is flashing up, you have to be able to stop and we have to be able to deal with it.
और प्रियो यदि लाल बत्ती जल रही है इसका अर्थ यह है आपको रुकना है और आपको पता करना है कि कहां पर गड़बड़ी हो रही है. It means we need to go back to the Father, we need to go back to Jesus, and we need to receive the baptism of the Holy Spirit afresh. और उसका अर्थ क्या है? हमें पिता के पास दोबारा जाना है. पवित्र आत्मा का बपतिस्मा नए तरीके से, नए ताजगी के साथ में हमें स्वीकार करना है. In the book of Ephesians, he said, "Go on being filled." In the Greek, it's continuous. Go on being filled. It's not a once-off experience 10 years ago, 5 years ago, and so on. और इफिसियों के पत्री में हम देखते हैं हमें आत्मा में लगातार लगातार हमें पीते रहना है, बने रहना है. एक बार का अनुभव नहीं, ये निरंतरता के साथ का एक अनुभव है जो इफिसियों की पत्री में हम देखते हैं. A pastor friend of mine went to the revival that was taking place in Pensacola in America. और अमेरिका में पेंसिकोला में जब जागृति हो रही थी, मेरे एक मित्र वहां पर उस जागृति में गए. And when he came back, he reported, he said, "Dave," he said, "we are doing in our church, we are doing exactly the same almost as what they're doing there, but not having the demonstration." और उस प्रभु के दास ने उस जागृति सभा से वापस आने के बाद में हमें कहा कि जो लोग वहां कर रहे ठीक वैसा ही हम यहाँ पर कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आत्मा का प्रकटीकरण नहीं हो रहा. So how full of you, how full of the Holy Spirit are you today? Evaluate yourself. आप अपने आप को जांचे, आज पवित्र आत्मा में आप कितने भरे हुए हैं. Running on empty, running on half full, running on fullness. क्या आप खाली भाग रहे हैं? क्या आपकी टंकी आधी भरी हुई है या आपकी टंकी पूरी भरी हुई है? Or have you got too busy in the ministry that you're not spending time waiting on God and being filled every day? या ऐसा तो नहीं कि आप सेवा में इतने व्यस्त हो गए कि आपको व्यक्तिगत रीति से आत्मा के भराव को स्वीकार करने का समय आपके पास में नहीं रहा. I notice sometimes even if we become a little bit famous, if the things are happening around us and we get caught in many, many different places and we get busy, sometimes we get too busy to come and be filled afresh. और कई बार हम जब प्रसिद्ध हो जाते हैं, सभाएं बहुत हो जाती है, हम इतना व्यस्त हो जाते हैं कि हमें व्यक्तिगत रीति से प्रभु के समक्ष बैठकर उस भराव को पाने का, उस पूर्णता को पाने का हमें समय ही नहीं मिलता और हमारा जीवन खालीपन में हम चले जाते हैं. Amen. The work grows, the responsibilities grow, our time commitment is taken, most, you know, everything is taken to the time limits because we are so busy in actually pressing through in what we are trying to achieve. और क्या होता है कि कई बार जब हम व्यस्त हो जाते हैं, बहुत सारी चीजें जो हमारे दिल में हैं, उन सारी बातों को हासिल करने के चक्कर में हम इस कदर हम व्यस्त हो जाते हैं कि हमें सही रीति से प्रभु के समक्ष हम समय नहीं बिता पाते. As an older man now, I'm giving you a treasure, I'm giving you the key to the whole Christian life, to the whole of the ministry success. और मसीही सेवकाई में काफी वर्षों से अनुभव पाए हुए व्यक्ति होने के नाते कुछ कुंजियां मैं आपको देना चाहता हूं कि कैसे आप मसीह सेवकाई में सफलता के साथ में, जयवंता के साथ में आगे बढ़ सकते हैं. We are learning to work with the overflow of the Holy Spirit. We're not supposed to even be full, we're supposed to be overflowing. और प्रियो हमें ये सीखना है पवित्र आत्मा से भरना नहीं लेकिन उमड़ने का एक अनुभव, और उस उमड़ते हुए अनुभव में हमें कार्यों को करते हुए हमें सीखना है. When I was a baby Christian, people used to ask me, "How come I can feel God's presence when you're around?" और जब मैं सेवा में नया नया था, लोग आके मुझसे पूछते थे ये कैसे होता है कि आप प्रभु की उपस्थिति को आप अनुभव कर पाते हैं. To be truthful, I didn't know the answer then. और उस समय मुझे उसका उत्तर नहीं मालूम था. But because I was so broken, I came from a very bad, wild background, and I destroyed myself with a lot of sin and a lot of rubbish, and I had to spend time waiting on God, sometimes hour after hour, just to get through one day in my job.
और मेरे जीवन का शुरुआती दौर बहुत ही खराब दौर था. मैं बहुत ही एक गलत पृष्ठभूमि में था, गलत आदतों में था, और वहां से प्रभु में आने के लिए प्रभु ने अवसर दिया और घंटों मुझे बैठना पड़ता था प्रभु की आवाज को सुनने के लिए. I used to finish work. I was not married then, and I would go in my room and just go on my knees, and my Bible was open, and many tears on the Bible. I was broken. But every time the love of God filled the room, the presence of the power and the Holy Spirit filled me. And I was a baby Christian. I didn't even know what was going on, but I was being filled all the time. In और उन शुरुआती दौरों में जब मेरा विवाह भी नहीं हुआ था, काम करता था, उसके बाद में मेरे कक्ष में जाता, बाइबल लेकर बैठता, आंसुओं के साथ में वचन को पढ़ता. मुझे भी नहीं मालूम था कि उस समय हो क्या रहा है, लेकिन प्रभु मुझे वहां पर भर रहा था. And then I started to see visions. I started to see dreams, you know, dreams. I started to see salvations. I started to see miracles. I didn't know why. People were saying, how come we can feel the presence of God when you're around? और मैं उस समय दर्शन देख रहा था, स्वप्न देख रहा था, अद्भुत बातों को मेरे जीवन में अनुभव कर रहा था, चिन्ह चमत्कार हो रहे थे. लोग पूछते थे कि आप आते ही चीजें कैसे बदल जाती है, कैसे ये सब बातें हो रही है. But later on I learned it was because of waiting upon God and being filled with the dunamis power of God. और बाद में मैंने इस बात को समझा कि प्रभु की बाट जोहने के द्वारा, प्रभु के सामर्थ्य से भरने के द्वारा, उस प्रवाह के कारण ये सारी बातें स्वतः होने लग जाती है. I remember ministering many years ago in India with the prophet Ezekiel Francis. और कई वर्षों पहले प्रभु के दास एज़ेकिया फ्रांसिस के साथ में भारत में सेवकाई के उन समयों को मैं याद करता हूं. And you know, in his meetings, sometimes he would preach for some, you know, sometimes even 7 hours he could preach. और वे एक ऐसे प्रभु के दास हैं जो कई बार सभाओं में 6 से 7 घंटा लगातार प्रचार करते रहते हैं. And we'd see the cloud of glory come in the meeting. We'd see the wild move of the Spirit of God. और परमेश्वर की महिमा का बादल को उतरते हुए मैंने देखा है. वहां पर पवित्र आत्मा के साधारण कार्यों को प्रकट होते हुए मैंने देखा. And then one day he said to me, you know, Dave, he said, I feel dizzy sometimes. He said, do you know what that is? उन्होंने एक बार मुझसे इस प्रकार से कहा, कभी कभी मुझे ऐसा लगता है मानो मैं कहीं और दूसरे ही एक आयाम में हूं और एक बेहोशी जैसा मुझे लगता है कि क्या होता है, ऐसा मुझसे पूछा. I just asked him, I said, are you doing any walking? Are you doing any exercise? मैंने उनसे पूछा कि क्या आप व्यायाम करते हैं, आप चलने जाते हैं. And he looked at me strangely. I don't know whether Indian people do like walking or not, but he was doing mostly prayers and he was waiting on God, just like what I'm talking about, but he wasn't doing much walking at that time. और वे अधिक समय प्रार्थना में बिताने वाले एक व्यक्ति है, और जैसे आमतौर पर लोग अभ्यास जो व्यायाम करते हैं वैसा उस समय वे नहीं किया करते थे. अधिक समय प्रभु की उपस्थिति में प्रभु की बाट जो होते थे. We're so happy that he got a wonderful wife who looks into that side of things, diet, and looks into sides of exercise and so on. So praise God, as Prophet Ezekiel, you know, Francis going, still going very strong, isn't he? Awesome. और प्रभु के दास के लिए हम प्रभु को धन्यवाद देते हैं. उनकी पत्नी के लिए प्रभु को धन्यवाद देना चाहते हैं. एक सुंदर परिवार जो प्रभु में बढ़ रहा है और अद्भुत तरीके से परमेश्वर उन परिवार को कईयों को खड़ा करने के लिए इस्तेमाल में ले रहा है. So there is a balance, of course, but waiting on the Lord is paramount to the move of God. और प्रियों, एक संतुलन जरूरी है, लेकिन हमें यह समझना है कि परमेश्वर की बाट जोहना सेवकाई के लिए एक आधार के रूप में, एक अद्भुत नींव के रूप में हमारे जीवन में सीखना जरूरी है. Let's talk about the fire. हम आग के बारे में बात कर रहे हैं. Have you got the fire in your belly? आपके अंदर वो जो आग है. Have you got the fire in your ministry? आपकी सेवा में एक आग है. How many of us need the fire? हम में से कितने लोगों को इस आग की जरूरत है? We're going to pray now. हम प्रार्थना करने जा रहे हैं. You know, unless we can experience what the Bible says with the power and the fire,
directly, the Bible says it comes from Jesus. और प्रियो जो बातें बाइबल में लिखी है वो हमें व्यक्तिगत रीति से अनुभव करना है जब यहां पे लिखा है कि पवित्र आत्मा और आग से वो बपतिस्मा देगा तो वो अनुभव है जो हमें पाना है we can potentially struggle in a ministry हम सेवा में हो सकता संघर्ष कर रहे हो okay so I just want to stop here I want you to just raise your hands I want you to pray for the holy spirit to fill you I don't want you to pray for the fire. और मैं चाहूंगा मिलकर हम प्रार्थना करें पवित्र आत्मा के एक अग्नि में उपस्थिति के लिए एक सामर्थ्य प्रकटीकरण के लिए क्यों ना हम मिलकर प्रार्थना करें. Before I pray for you, you pray for yourself, please. मैं आपके लिए प्रार्थना करूं उससे पहले आप स्वयं अपने लिए प्रार्थना करें. And don't keep quiet. Don't keep your mouth closed. Let's speak to God. Come on. Everyone, let's talk to God. Let's be vocal. Let's be open. Let's be making supplication to the Lord here. क्यों न मिलकर ऊंची आवाज में सभी लोग अपने अपने घरों से प्रभु को पुकारना आरंभ करें प्रभु की स्तुति करना आरंभ करें अपने विनतियों निवेदनों को परमेश्वर के सम्मुख आप प्रकट करना आरंभ करें. Come on, lift your hands. अपने हाथों को उठाकर lift your hands with me. मिलकर सभी लोग अपने हाथों को उठाकर प्रार्थना करना आरंभ करें. Ask Jesus to baptize you afresh with the dynamite power. और कहिए प्रभु यीशु नए तरीके से आज रात को एक गहरा अभिषेक पवित्र आत्मा का बपतिस्मा आप मेरे जीवन के अंदर प्रदान कीजिए. Hallelujah. Come on, ask the Lord. सभी लोग मिलकर प्रभु से पूछिए आत्मा की आग के बपतिस्मा आग का बपतिस्मा. Come on, burn up the rubbish. Burn up. प्रभु सारे भूसियों को सारे कचरे को आप रात जला दीजिए परमेश्वर. We're here, Lord. Hallelujah. प्रभु हम यहाँ उपस्थित हैं. Hallelujah. We've come to be filled. प्रभु जी हम यहाँ पर आपसे पाने के लिए भरने के लिए आए. Jesus, you said you are the baptizer in the Holy Spirit with power and fire. और प्रभु यीशु मसीह आपने कहा है आप पवित्र आत्मा और आग में बपतिस्मा देने वाले हो. And we've come to be baptized with your power and with your fire afresh. और प्रभु जी आज रात हम आपकी उपस्थिति में हैं आपकी आग का बपतिस्मा पाने के लिए एक ताजा अभिषेक आज रात को स्वीकार करने के लिए आज हम यहाँ पर आए. Lord, if any of us are on empty, we repent and we ask for your pardon and your forgiveness. We come to be filled. और प्रभु जी हमारे अंदर जो खालीपन है उसके लिए हम मन फिराते हैं हम आपसे क्षमा मांगते हैं और हम कहते हैं प्रभु आप में पुनः भर दीजिए. And Lord, we're not satisfied with being half filled. We are coming to be filled, fully filled. और परमेश्वर पिता आधा भराव के लिए नहीं लेकिन पूर्ण भराव के लिए आज रात हम आपके पास में आते हैं. Until we're overflowing. प्रभु जी तब तक जब तक कि हमें उबड़ने का एक अनुभव ना हो. Until our ministry is operating with the overflow. प्रभु जी जब तक कि हमारी सेवकाई उस आत्मा के बहाव के द्वारा वो निर्धारित होने पाए तब तक. Now let Jesus put his hand on your head. Let Jesus give you the power and the fire. Believe now and receive. आप विश्वास कीजिए कि प्रभु यीशु मसीह आपको अभी स्पर्श कर रहा है अपनी आग का बपतिस्मा सामर्थ का बपतिस्मा आप में से हरेक के जीवन के अंदर वो अभी इसी में प्रकट कर रहा है. Come on, this is the time if you need to repent, if you need to get rid of any sin, any unforgiveness, anything that is not supposed to be there. Come on, this is the time to repent. This is the time to ask for pardon. Receive cleansing of the blood. And this is the time to let the fire burn within you and burn within me. Hallelujah. We are the catalysts of the move of God. Now we have to be, first of all, ignited ourselves. और प्रियो ये समय है हम अपने आप को जांचे अपने आप को परखे अनुमति दे पवित्र आत्मा को मुझ में और आप में कार्य करने के लिए हमारे जीवन के उन सारे क्षेत्रों को जो पवित्र आत्मा के चलन में रुकावट बन रहे हैं आज रात पवित्र आत्मा अपनी आग के द्वारा उन बातों को जलाने पाए और परमेश्वर के सामर्थ्य हाथ को प्रभु के आत्मा के प्रवाह को हम अनुभव करने पाए. हालेलुया. Let's receive. स्वीकार कीजिए विश्वास से स्वीकार कीजिए. Take another drink. और पिए. Stop from your busyness and your busy life. Take another drink. और आपकी व्यस्तता से बाहर निकलकर आप प्रभु से नई रीति से पिए.
Yeah. Thank you, Lord. I release fire. Atma ki aag ki ghoshna main karta. Fire. Aag. Receive fire. Us aag ko swikar kijiye. Amen. I want you to make a commitment. If you are doing this already, then praise God, you will see the fruit. If you are needing to do this, it's coming daily, doing what we just did, but for longer, asking Jesus to fill you with the dynamite power and the fire of God and being open. Go ahead, brother. आत्मा की आग को अनुमति देने के लिए कि हमारे जीवन के अंदर एक शुद्धिकरण के साथ में वो हमें आगे बढ़ा नियमित रीति से परमेश्वर चाह रहा है कि हमारी व्यस्तता के मध्य में हम उसकी उपस्थिति में समय बिताने के लिए तैयार हो जाए. Can you make that commitment with me that we're going to do this daily regardless of how busy we are, regardless of how demanding life is, we're going to do this daily. We're going to be filled daily. और आज रात कितने लोग एक निर्णय लेंगे प्रभु मेरी व्यस्तता के बीच में अन्य सारी भीड़भाड़ के बीच में समय निकाल कर आपके भराव को प्रतिदिन में स्वीकार करने के लिए मैं तैयार हूं. Many of you can feel the presence of God because God is here. आप में से बहुत सारे लोग प्रभु की उपस्थिति को भी इस समय महसूस कर सकते हैं क्योंकि परमेश्वर यहां है. And his fire is beginning to burn inside of you. और उसकी आग आपके भीतर अपने कार्य को करना आरंभ कर चुकी है. This is a cleansing fire. और ये शुद्ध करने वाली आग है. Are you open to be cleansed in every area of your life? Am I open to be cleansed in every area of my life? क्या आप आपके जीवन के हर एक क्षेत्रों में पारदर्शिता के साथ में परमेश्वर के सामने खुलने के अंगीकार करने के लिए क्या आप तैयार हैं? Hallelujah. Just talk to the Lord, make a commitment to him, tell him that you're open, tell him you want to be cleansed, tell him you want the fire. और आज रात प्रभु से कहिए प्रभु मैं अपने आप को आपके सम्मुख लेकर आता हूं, मैं अपने आप को स्वतंत्र करता हूं, आपकी आग मुझ में उतरने पाए, आपका सामर्थ्य कार्य मेरे जीवन में प्रकट होने पाए. Hallelujah. Thank you, Lord. Blow, Holy Spirit, blow upon us. Putra Atma, bahi, bahi, putra, bahi. Let your wind blow upon us. आपकी हवा जरात बहने पा. Let the move of God begin with us. पवित्र आत्मा का चलन हम में आरंभ होने पा. Yes. Hallelujah. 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 I just sensed this from the Lord. The secret to men's hearts is not through the title. You want to just say that, brother? The secret of men's hearts is not through the title. Our priyon,
आज रात पवित्र आत्मा आपसे कहना चाहता है आपकी जीवन के अंदर जो सफलता का जो भेद है वह पद के द्वारा नहीं है. The secret to men's hearts is not through an increase of activity. आपके हृदय के अंदर परमेश्वर के उस कार्य के प्रकट करने के लिए या जो उसका जो भेद की कैसे प्रभु की पहुंच आपके जीवन के अंदर हो सकती है. आप अपने आप को बहुत सारे कार्यकलापों में व्यस्त करने के द्वारा नहीं है प्रियो. The secret to men's hearts is through my presence. और आपके हृदयों परमेश्वर की जो पहुंच प्रभु के स्पर्श को आपको महसूस करना है उसकी उपस्थिति में बैठना ही होगा. The secret to men's hearts is through my power. और प्रभु कह रहा है कि हमारे हृदय के अंदर का वह जो भाग है परमेश्वर की सामर्थ्य के प्रकटीकरण को अनुभव करना है. प्रभु के सामर्थ्य के द्वारा आप तैयार किए जाने. It is vital, says the Lord, at this time that you have the right priorities. आपके जीवन की प्राथमिकताएं आपको सही करना है. आज रात पवित्र आत्मा कह रहा है. That your priorities are to come for the power, to come for the fire, to come for the presence, and operate with the overflow of my spirit, says the Lord. This is the key to men's hearts. और प्रभु का आत्मा आज रात को कहता है कुंजी जो प्रभु आपको देना चाहता है वह है आप प्रभु की उपस्थिति में प्रभु के मुख को निहारने के लिए सामर्थ को पाने के लिए प्रभु की उस हुजूरी में अपने आप को पूरी रीति से सौंपने के लिए हमें अपने आप को उपलब्ध करना है. In this fullness, there is nothing impossible for you, says the Lord your God. और प्रभु कहता है कि इस भराव के अंदर इस उमड़ते हुए अनुभव के अंदर कोई भी बात आपके लिए असंभव नहीं है. To see the highest in the land touched and turned to the kingdom of God through my presence and my power and fire operating through you. और प्रभु कह रहा है कि मेरे सामर्थ्य के द्वारा मेरी आग के द्वारा मेरे चलन के द्वारा मेरी उपस्थिति के द्वारा अद्भुत कार्यों को आपके जीवन में आपके क्षेत्रों के अंदर आप व्यक्तिगत रीति से देख पाओगे. There are those who are waiting for family miracles. और कुछ लोग हैं आपके परिवार में एक चमत्कार की बात जो रहे हैं. Family deliverances. पारिवारिक छुटकारों की बात जो रहे हैं. There are those in the business world who are waiting for the keys from you. और बहुत सारे लोग हैं जो प्रभु आपसे कुंजियों की बात जो रहे हैं. If you prioritize and if you put my kingdom first, if you will wait upon me and listen to my counsel and be filled with my spirit and be filled with my fire, you shall be touching the highest in the land as well as the lowest in the land. और प्रभु का आत्मा कहता है यदि आप परमेश्वर की उपस्थिति में प्रभु की बाट जोहने के लिए तैयार हो जाएंगे आपकी व्यस्तताओं के मध्य में प्राथमिकताओं को सही करते हुए प्रभु के सामर्थ्य के लिए प्रभु के स्पर्श के लिए आप समय को व्यतीत करने के लिए तैयार हो जाएंगे परमेश्वर आपके द्वारा अद्भुत कार्यों को हर क्षेत्र के अंदर प्रकट करना चाहता है. I will send you into the impossible situations. And I will do the miracles through you that will open the heart and open the family and even open the community to your presence. आज रात को प्रभु का आत्मा कह रहा है मेरी उपस्थिति में होकर जब तू जाएगा ऐसी जगहों में जहां पर सब कुछ असंभव लग रहा होगा लेकिन मेरी उपस्थिति के कारण वहां पर बातें संभव होने लगेगी और उसके द्वारा परिवार राज्य और राज्य और समुदाय प्रभु की महिमा के लिए खुलने जा रहे हैं. Wait upon me, says the Lord. There are no shortcuts. प्रभु कह रहा है. Deal with the issues in your own heart. There are no shortcuts. Let my fire burn within you. And cleanse you. और आज रात को पवित्र आत्मा कह रहा है जल्दीबाजी न करें आप इंतजार कीजिए पवित्र आत्मा को कार्य करने दीजिए
आपके जीवन के उन क्षेत्रों में जहां पर सुधार की जरूरत है, उन क्षेत्रों के अंदर पवित्र आत्मा आपको बहाल करने पाए, भूसियों को पवित्र आत्मा जलाने पाए. Somebody is being restored from exhaustion. और कोई जो थक चुका है, प्रभु उसे बहाल कर रहा है. Somebody is being touched right now in this to be strengthened right now. और अभी इसमें पवित्र आत्मा कुछ लोगों को बल दे रहा है, सामर्थ्य दे रहा है. Somebody has become so exhausted they don't know whether they should stay in a ministry or not. और कुछ लोग जो इतने थक चुके हैं, उन्हें लग रहा है कि अब मैं सेवा में रहूं या ना रहूं. The Lord said you're in the right place. प्रभु का आत्मा कह रहा है आप सही जगह में हैं. But you must come and wait upon me. लेकिन तुम्हें मेरी बाट जोहना पड़ेगा. You must come and dwell in my presence. और आपको आकर मेरी उपस्थिति में निवास करना होगा. I have called you. मैंने तुम्हें बुलाया है. And I will use you. मैं तुम्हें इस्तेमाल में लूंगा. And I will fulfill the prophecies and the promises and the dreams I've given to you. I will fulfill them. But you must do your part and come and wait upon me. जो नबूवतें मैंने तुम्हारे लिए की, जो प्रतिज्ञाएं मैंने कही है, मैं उन्हें निश्चित पूरा करूंगा. लेकिन तुम्हारा एक भाग है और वह है मेरी उपस्थिति में बाट जोहने का, मेरे समय तक बने रहने का. So there's some being strengthened and some being encouraged. और आज रात कुछ लोग बल पा रहे हैं, कुछ लोग प्रोत्साहित हो रहे हैं. It's not been easy for you. आपके लिए आसान सफर नहीं था. But the Lord is encouraging you. लेकिन परमेश्वर आपके बल को बढ़ा रहा है. And he's telling you, I am with you. और वह कह रहा है कि मैं तेरे संग हूँ. I will help you. मैं तेरी मदद करूंगा. I will strengthen you. मैं तुझे बल दूंगा. I will be the one to exalt you. और मैं तुझे बढ़ाने वाला बनकर तेरे संग रहूंगा. And cause you to be fruitful. और मैं तुम्हें फलवंत बनाऊंगा. Adversity is for a season. It will pass, says the Lord your God. और प्रभु का आत्मा कह रहा है कि आज आपको सब जगह चुनौतियां लग रही है, लेकिन यह एक मौसम है और यह मौसम बीत जाएगा. You will come through this. आप यहां से बाहर निकल पाओगे. Remember, you went through other valleys and you came through them back to the mountaintop. This one will be likewise. और आप स्मरण रखिए कितने कितने बार आप वादियों में से होकर निकले और प्रभु आपको पहाड़ों की चोटियों पर ले आया, और यह भी एक वादी है, तराई है, जिसमें से होकर प्रभु आपको बाहर निकालेगा. And some who lost their way, even in a financial deficit, some lost their way. और कुछ लोग आर्थिक क्षेत्र के अंदर तंगी में हैं, पराजय की स्थिति में हैं, भटक चुके हैं. And the Lord said, listen, I'm teaching you how to plug in to the source, into the socket, into the supply line, because I am your source, not the externals. This is you and me. You come and you plug in, you believe, you trust, and you experience me as your source of supply. From today, I am your provider. और आज रात को पवित्र आत्मा कहता है, तेरे जीवन के आर्थिक तंगी के क्षेत्रों में तू मुझ पर निर्भर होना सीख ले. तेरा प्रबंध करने वाला मैं हूँ, तेरे लिए रास्तों को खोलने वाला मैं हूँ. आज एक सही रिश्ते के अंदर, एक सही समर्पण में, सही निर्भरता के अंदर आज कदम रखने के लिए आप तैयार हो जा. I can see two or three buildings being released in my spirit from heaven to earth. Two or three buildings. Somebody's believing God for a building. There are buildings being released in answer to your prayers, in answer to your fasting. It is being released. आप में से कुछ लोग भवन की बाट जो रहे हैं, आज रात को पवित्र आत्मा कुछ लोगों के लिए भवन को स्वर्ग से प्रदान करने जा रहा है. विश्वास के साथ में आज रात को स्वीकार कीजिए, हाँ प्रभु मैं इस आशीष को स्वीकार करता. But the Lord said, do not look to the natural, do not look to the people, look to the source, look to me, says the Lord your God. और यहोवा परमेश्वर कहता है, स्वाभाविक रीति से तू लोगों को देखेगा तो नहीं मिलेगा, उनकी ओर मत देख, प्रभु की ओर देख, तेरा स्वर्ग सोता है उस ओर अपनी आंखों को उठा. Only a miracle
can get you that building, and I am giving you a miracle. But your part is to wait upon me and to be empowered by me and to be fired up by me. That is your part. And I will do the other part with the miracle for the building. और वह जो इमारत एक चमत्कार के रूप में ही आपको मिल सकती है और प्रभु कह रहा है कि मैं वो चमत्कार तुम्हारे जीवन में करना चाहता हूं लेकिन तुम्हें तुम्हारा भाग निभाना है वह है मेरी उपस्थिति में बाट जो होने का मेरी उपस्थिति में बने रहने का हालेलुया फादर वी थैंक यू दैट आल्सो द पावर ऑफ द होली स्पिरिट एंड द फायर ऑफ गॉड एक्चुअली takes care of the coronavirus and other viruses and other diseases, other sicknesses. We thank you. परमेश्वर पिता हम आपको धन्यवाद देते हैं आपकी सामर्थ्य उपस्थिति के लिए और जो आपकी सामर्थ्य उपस्थिति हर परिस्थितियों को अपने नियंत्रण में लेती है चाहे वो बीमारी हो चाहे वो महामारी हो सबके ऊपर आपका नियंत्रण आज रात को प्रकट होने पा Right now we send a fire. अभी आपकी आग की घोषणा हम करते हैं. To burn up the virus of corona. और कोरोना वायरस को वो जला देने पर. Send it to your district right now. Send it to your local hospital right now. Send the fire to burn up the coronavirus. विश्वास उस घोषणा कीजिए आपके शहरों पे आपके गांवों में आत्मा की आग फैलने पर जो उन वायरसों को जलाने पर. You're not dying on my watch. In the name of Jesus, I command that to be burned up. I command that to go to the hospital. I command that coronavirus to be burned up. I command those who are on death's doorstep right now to be raised, to be resurrected, to be put back together again by the glory of God. Right now, be loosed. आज रात अभी इसी समय प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ के द्वारा लोगों के जीवन में बड़ा बदलाव आने पाए जीवन की अवस्थाओं में बदलाव आने पाए एक नया मन एक नई ताजगी आज की रात प्रकट होने पाए वो जो लोग बीमारी के बंधन में अन्य दुर्बलताओं में यीशु नासरी के नाम से उन दुर्बलताओं से लोग बाहर छुटकारा पाकर स्वतंत्रता के साथ में आने पाए Come on, if any of your church members or any of your family has corona or been attacked by corona at this time, send a fire. We just send a fire together against coronavirus in a family, in every family represented here. और आपके कलिसियाओं में आपके मित्रों में ऐसा कोई है जो कोरोना से प्रभावित है आज रात उनके जीवन के ऊपर पवित्र आत्मा की अग्नि की घोषणा कीजिए आत्मा की आग उस कोरोना वायरस को जलाने पाए और लोग चंगे होने पाए We decree every fellowship here is corona free in Jesus' name. और यीशु मसीह के नाम में हर मंडली के ऊपर हम घोषणा करते हैं वो मंडली कोरोना मुक्त होने पाए हालेलुया Just release it. और प्रभु जब उसे स्वीकार करते The anointing within you is for your salvation and my salvation. The anointing upon us, the fire upon us is for the world. और प्रियो जो अभिषेक आपके भीतर है वो आपके अभिषेक आपके उद्धार के लिए है प्रभु की सामर्थ्य के लिए है लेकिन जो अभिषेक आप में से होकर बहता है वो अन्यों के लिए है वो संसार के लिए Okay, we just need to do a little work with this and we'll go back to praying on this. और कुछ बातों को और बोलकर फिर हम प्रार्थना की ओर जाएंगे. I have a pastor friend in London. और लंदन में मेरे एक मित्र हैं. He has a lot of nurses, he has a lot of doctors, he has a lot of frontline workers in his fellowship. और उनकी संगति में बहुत सारे डॉक्टर्स हैं, नर्सेस हैं, जैसे लोग जो अग्रिम पंक्ति पर रहकर कार्य करते हैं. And when the corona first started, he went before the Lord and made a covenant with God. और जब कोरोना आरंभ हुआ, उस प्रभु के दास ने प्रार्थना में प्रभु के समक्ष एक वाचा को बांधा. And he said, Lord, nobody is going to die from corona in my church, in my fellowship, or in my outreaches. He's got many outreaches. Nobody's going to die In the name of Jesus, I'm making covenant with you. Nobody's going on my watch. और उस प्रभु के दास ने प्रार्थना में प्रभु के सम्मुख एक वाचा को बांधा कि उसकी कलीसिया का कोई भी व्यक्ति कोविड के द्वारा उसकी मृत्यु नहीं होगी
कोविड से प्रभावित नहीं करेगा ऐसा उस प्रभु के दास ने प्रार्थना किया. Many of the people that got corona in his church, he prayed, they were instantly healed. Others were being healed. Some of them actually ended up in hospital. And when he went to pray with them and so on, they were actually discharged. I think most of them in one day. And the most was 3 days. और उनकी कलीसिया में जो लोग कोरोना से प्रभावित हुए उनके लिए प्रभु के दास ने प्रार्थना की, वे चंगे हो गए. जो अस्पतालों में भर्ती हुए उनके लिए जाकर प्रार्थना की गई, उनके जीवन में प्रभु की चंगाई को प्रकट हुआ. कोई भी लंबा बीमारी के अंदर उस कलीसिया में नहीं पड़ा रहा. When I heard him, I was challenged. और जब मैंने उस बात को, उस गवाही को सुना, मैं प्रोत्साहित हुआ. Just like some of you would be challenged by this. और जैसा आज इस गवाही को सुनकर आप में से कुछ लोग प्रोत्साहित होने जा रहे हैं. And I came home, I said, nobody's going to die in my church of corona. और मैं वापस आकर मेरी मंडली में मैंने प्रार्थना रूम में बोला कि मेरी मंडली में कोई भी कोरोना से मरेगा नहीं. I'm making a covenant with God about this. और उस बात के लिए मैं प्रभु के साथ में एक वाचा को बांध रहा हूँ. And then no, I said, nobody going to die in my family. I'm making a covenant with God about this. और मैंने कहा कि प्रभु मेरे परिवार में कोई कोविड से नहीं मरेगा. मैं एक वाचा को बांधता. And my eldest sister, she's been in a place where corona outbreak was very big. और मेरी बड़ी बहन एक ऐसे स्थान में रहती है जहाँ पे कोरोना बहुत तीव्र गति से फैल रहा था. Even though some of our people ended up in hospital. और यद्यपि हमारे कुछ लोग अस्पतालों में भर्ती हुए, लेकिन And one married couple, the nurses got them to say goodbye to each other because it looked like they were going to die very soon. और एक हमारे परिवार में एक दंपति, उनकी स्थिति ऐसी नाजुक हो गई कि ऐसा लगा कि उनकी मृत्यु हो जाएगी. Because we said before the Lord, nobody's going on our watch. They have been discharged. They are home. They are free from corona. लेकिन प्रियो, मैं आपको कहना चाहूंगा कि प्रार्थना के फलस्वरूप उस वाचा को जो हमने प्रभु के सम्मुख मांगा था, उसके आधार पर प्रभु ने उनको जीवन में उनको जीवन दान प्रदान किया और वह अस्पताल से वापस घर आ पाए. Nobody in my wider family or in my immediate family has died of corona and they're not going to die of corona in the name of Jesus because I've made a decree. और मेरे परिवार के लोगों में से किसी की भी कोरोना के द्वारा मृत्यु नहीं हुई और मैंने वहां पर घोषणा की, प्रभु ऐसा न होने पाए. और इस प्रकार से हम आगे बढ़े. We're just going to finish. We're going to pray on this. और इस बात के लिए हम प्रार्थना करने जा रहे हैं. I heard somebody say a prophet. और एक प्रभु के दास को इस प्रकार से मैंने कहते हुए सुना. Actually was an Indian prophet. और वह भारत का एक नबी था. He said that corona was a judgment of God. उन्होंने कहा कि कोरोना परमेश्वर का न्याय है. So the prophets here and some of the pastors and some of the apostles, we sought the Lord together to ask the Lord, what is the source of the coronavirus? और हम कुछ प्रभु के दास लोगों ने मिलकर प्रार्थना में समय को व्यतीत किया कि प्रभु ये कोरोना वायरस का स्रोत क्या है. Is it from God? क्या ये प्रभु की ओर से है? A judgment? क्या ये न्याय है? Is it actually from pollution? या ये प्रदूषण से है? And a fallen world? इस पापमय संसार में? Or is it demonic? या ये शैतानिक है? And we came up with an answer because how if you don't know the answer, how can you pray? और प्रभु ने हमें उसका एक उत्तर दिया, क्योंकि जब तक उत्तर नहीं मिलेगा तो आप रास्ता आपको नहीं दिखाई देगा तो आप प्रार्थना कैसे करोगे? If somebody said it's the judgment of God, how can you pray against the judgment of God? और यदि कोई कहे कि ये प्रभु का न्याय है, तो उस न्याय के खिलाफ आप कैसे प्रार्थना कर सकते हैं? Us ministers, we discerned it was evil, it was a demonic evil, and therefore we were able to pray and stand our ground against the evil corona. और प्रार्थना में, परख की आत्मा में हमें प्रभु ने यह एहसास दिलाया कि यह दुष्टात्माओं की ओर से है. और प्रार्थना में हम उस कोरोना को जो दुष्टात्मा की ओर से, हम उसके खिलाफ हम आवाज को उठा पाए और खड़े रह पाए. What is the dunamis power and the fire of God for? और वो दुनामिस सामर्थ परमेश्वर की आग किस बात के लिए है? To cleanse, yes, and to burn up. The corona and other viruses and other ills, other sickness. वह शुद्ध करने के लिए है,
कोरोना वायरस ऐसे अन्य बातों को भस्म करने के लिए वो आग पवित्र आत्मा की आग हमें दी गई. We've seen about 20 people so far healed of the coronavirus here in the church. और हमारी मंडली में लगभग 20 लोगों को हमने कोरोना से चंगा होते हुए देखा. Are you using the power and the fire for this purpose? क्या आपके अंदर प्रभु ने जो सामर्थ्य दिया है, जो अग्नि दी है, क्या आप उन बातों को इस बातों के लिए इस्तेमाल में ले रहे हैं? Would you make a covenant with God now for your church and for your family? आप अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपनी मंडली के लिए प्रभु के साथ में एक निर्णय को, एक वाचा को बांधने को तैयार हो गया. Even for your business people, come on, let's make a covenant with God. Nobody's going on our watch. Nobody's going to die on my watch. Come on. और आप आज प्रभु के सम्मुख एक निर्णय को लीजिए, एक वाचा को बांधिए, प्रभु हमारे परिवार में से, हमारे संगी साथियों में से अब कोई भी कोरोना से प्रभावित नहीं होगा, कोरोना से मृत्यु नहीं होगी, ऐसा आज रात प्रभु के सम्मुख एक वाचा को बांधिए. Be like the Filipino pastor. He's lost nobody. He has all the frontline workers because he said to God, nobody's going to die in my fellowship on my watch. और उस फिलिपिनो पास्टर ने जिस रीति से अपने कलीसिया के लिए प्रार्थना किया, आज रात हम भी प्रार्थना करने पाए कि प्रभु आपके समय से पहले हमारी कलीसिया में किसी की मृत्यु ना होने पाए, कोई इस बीमारी से प्रभावित ना होने पाए, ऐसा हम मिलकर प्रार्थना करें. Just lift your hands and make a covenant with God. आइए अपने हाथों को उठाकर प्रभु के साथ में एक वाचा को बांधे. This is what the power is for. This is what the fire is for. और ये सामर्थ्य और आग इन बातों के लिए ही है. Speak it out loud. Nobody is going to die in my church, in my family, in my business, not on my watch. और आज रात ऊंची आवाज में प्रभु के समक्ष घोषणा कीजिए, प्रभु मेरे परिवार में, मेरे साथ कार्य करने वालों में किसी की भी मृत्यु कोविड के द्वारा नहीं होगी. And that is my covenant with you, Lord. और प्रभु आपके साथ में आज रात में इस वाचा को बांधता हूं. Hallelujah. Now speak out to your family, speak out to your fellowship or fellowships, to your ministries, and speak it out and say, nobody is going to die from the COVID virus on my watch. आज रात विश्वास के साथ में आपकी मंडली के ऊपर, आपके मित्रों के ऊपर आप घोषणा करना आरंभ कीजिए. विश्वास से घोषणा आरंभ कीजिए, प्रभु मेरे परिवार में, मेरी मंडली में, मेरे मित्रगणों के अंदर, मेरे रिश्तेदारों में कहीं भी कोई भी अब कोविड से प्रभावित ना होने पाए, कोविड के द्वारा किसी की मृत्यु ना होने पाए, ऐसा मिलकर प्रार्थना करें. Together we command the spirit of death. और मिलकर हम मृत्यु की आत्मा को डांटते हैं. The spirit of corona. कोरोना की दुष्ट आत्मा. We command every virus broken. और सारे वायरस आज रात टूटने पा. From our families, from our fellowships, from our ministries, and from our workplaces, in the name of Jesus. और हमारे परिवारों से, हमारे सेवकाइयों के क्षेत्र से, हमारे सहकर्मियों के जीवन से, यीशु नासरी के नाम से आज छोड़ के जाने. And now we do something, because when you're receiving the power and the fire of the Holy Spirit. और प्रियो, जब आप पवित्र आत्मा की सामर्थ्य को, उसके आग को जब आप स्वीकार करते हो, उस समय The Holy Ghost will even make you bigger than your family, bigger than your fellowships, and you can go and you can bring the cleansing fire into the community. और पवित्र आत्मा आपको उठाएगा, आपको बनाएगा और इस्तेमाल में लेगा, और आपके द्वारा वो कर समाजों के अंदर की भूसियों को जलाने की आग के रूप में वो आपको इस्तेमाल में लेगा. Just tell the Lord, Lord, the power and the fire you give me, I'm going to send it into the community. और आज रात प्रभु से कहे, प्रभु आप वो सामर्थ और वो आग जो आप मेरे ऊपर उंडेलने जा रहे हैं पिता, मेरे द्वारा समाजों के अंदर वे बातें प्रवाहित होगी, ऐसा आज रात घोषणा कीजिए. I'm going to help those who can't help themselves. I'm going to help them with the fire and the power of the Holy Spirit I've released to my community.
और प्रभु जी आपने जो पवित्र आत्मा का बपतिस्मा मुझे दिया है उसके द्वारा समूह के अलग अलग लोगों के अंदर जिनके जीवन में आशा नहीं है मैं उन तक इस बात को मैं घोषणा करता हूं ऐसा हम विश्वास के साथ अंगीकार करें. I command this fire to cleanse my city, my town and my village in the name of Jesus. और यीशु नासरी के नाम से मैं आदेश देता हूं ओ पृथ्वी एक बड़ी चंगाई की सामर्थ्य यह आग हर बातों से लोगों को शुद्ध करने पर बीमारी से पाप से लोगों के अंदर एक शुद्धिकरण की घोषणा हम करते हैं. We say fire. और उस आग की घोषणा हम करते हैं. In the name of Jesus. यीशु मसीह के नाम से. Some of you can sense the burning in your belly. Burning out of your innermost being will flood rivers of living water bringing life, not death bringing life, and is flooding out from your innermost being to your community right now. और आप में से कईयों के अंदर से पवित्र आत्मा का एक बहाव उमड़ने का अनुभव आपके द्वारा आपके परिवार में आपके समाज के अंदर आज रात को प्रकट होने पा. I believe the Lord said, "Be bolder still." And think bigger. और प्रभु का आत्मा कह रहा है चकमक के समान तू निडरता के साथ में दृढ़ता के साथ में तू खड़ा हो जा. Allow me to teach you how to reach communities. और अनुमति दे कि मैं तुम्हें सिखाऊं कि कैसे समूहों तक तुम्हें पहुंचना है. And to reach the nation. और राज्यों तक पहुंचने के लिए. I know a few some of you have been praying like that for the nation, and the Lord is encouraging you. He's at work. और आप में से कई लोग राज्यों के लिए विश्व राज्यों के लिए प्रार्थना कर रहे हैं. आज रात में आपको उत्साहित करना चाहूंगा प्रियो प्रभु राज्यों में कार्य कर रहा है. But he wants you to lift your game. He wants you to think bigger. He wants you to go deeper, to go further. And not to become overwhelmed by the situation as it stands. और आज रात को पवित्र आत्मा चाह रहा है आपको प्रभु उठाना चाहता है प्रभु आपको भरना चाहता है एक उमड़ने के अनुभव के अंदर आपको स्थापित करना चाहता है. परमेश्वर नहीं चाहता कि परिस्थितियों को देखकर आप बेचैन और बेबस होकर आप हार मान कर बैठ जाए. Amen. I hope you're finding this helpful. और मैं आशा करता हूं ये बातें आपको लाभदायक है. Hallelujah. God is good. You know, I'm a bit timeless when I preach, so please, Apostle Finny, can you give me an indication of when my time is up so that I don't run over time? Have I got more time left? Apostle, you can preach on, yeah. Okay, thank you so much. Okay. Amen. Apostle? Yes. Yep. Okay. Continue. All right. I want to talk about another kind of fire. और दूसरी एक आग के बारे में मैं आपको बताऊं. And this one is in Isaiah 6. और यशायाह छठे पद के अंदर, छठे अध्याय में. Sorry, this is the same kind of fire, but I want to build on the cleansing. The Isaiah 6 is also a cleansing fire. और यशायाह छठे अध्याय के अंदर भी हम एक शुद्धिकरण की आग के बारे में देखते हैं. And you know, it's very, very interesting. When the prophet was cleansed by the fire from the altar, what does it tell you? और हम देखते हैं जब नबी को वेदी के ऊपर से लिए हुए उस अंगारे के द्वारा शुद्ध कर दिया जाता है, वहां पर संदेश क्या छिपा हुआ है? It tells you there is a fire at the and on the altar. और उसका अर्थ क्या है कि वेदी पर एक आग जल रही है. There's a fire in heaven on the altar that never goes out. और स्वर्ग में उस वेदी पर हमेशा आग जलती रहती. You know the story where the prophet saw the Lord and then he cries out, "I'm a man of unclean lips and I dwell amongst the people of unclean lips." और आप इस छठे अध्याय के अंदर आप जानते हैं जब यशया ने उस दर्शन को देखा पांचवें पद में कहता है कि हाय हाय मैं नष्ट हुआ क्योंकि मैं अशुद्ध होंठ वाला मनुष्य हूं और अशुद्ध होंठ वाले मनुष्यों के बीच में रहता. And you know the angel took the tongs and took a coal from the altar where the fire was and he brought it and touched the lips of the prophet. और हम छठे पद में देखते तब एक सराप हाथ में अंगारा लिए हुए जिसे उसने चिमटे से वेदी पर से उठा लिया था
मेरे पास उड़कर आया. I want you to think through a little bit. और मैं चाहूंगा कि आप इस भाग को जरा सोचे और समझने का प्रयास करें. Some of you may want an angel to bring fire from the altar to touch your lips, but I want you to have a different image. और हो सकता है आप में से कोई इंतजार कर रहा होगा कि स्वर्गदूत आए और उस अंगारे को आपको छुआ है, लेकिन आज रात एक दूसरी तस्वीर में आपके दिल में देना चाहता हूं. In Romans 12, when it says that we are to worship God by surrendering our bodies. और रोमियो की पत्री उसके 12वें अध्याय के अंदर हम देखते हैं कि हमें अपने आप को अपने शरीर को प्रभु के सम्मुख में चढ़ाना है. And then in Hebrews he says we are to come boldly to the throne of grace to receive grace and mercy to help of time of need through the blood of Jesus. और इब्रानियों की पत्री के अंदर हम देखते हैं कि हमें अनुग्रह के सिंहासन के सम्मुख याओं के साथ में हम चले आ सकते हैं क्योंकि यीशु के लहू के द्वारा हमें वह अनुग्रह और सच्चाई प्राप्त हुई है. We go to the altar. और हम वेदी पर जाते हैं. We go where the fire is. हम वहां जाते हैं जहां पर आग है. We go to the altar. Isn't it true? We go to the altar through the blood of Jesus. That's the New Testament. That's the New Covenant. और नई वाचा क्या है? यीशु मसीह के लहू के द्वारा हम उस वेदी पर चढ़ते हैं. Anytime you step on or touch the altar or put yourself on the altar, the fire is there. और प्रियो हर बार जब आप अपने आप को उस वेदी पर चढ़ाने के लिए तैयार हो जाते हैं, आपको याद रखना है कि आग तो निरंतर वहां पर जल रही है. Woe is me, I'm a man of unclean lips. और वहां पर यशायाह कहता है कि मैं अशुद्ध होंठ वाला मनुष्य हूं. We live in a very polluted world. और हम एक बहुत ही प्रदूषण भरे हुए संसार में रहते हैं. An unclean world. और एक अशुद्ध संसार. And sometimes I think we don't even realize that we can actually be getting some things in our life which is not so clean. और कई बार हम समझ भी नहीं पाते कि हमारे जीवन में ऐसे कई बातों को हम जन्म दे बैठते हैं जो अशुद्ध होती है. And then we go to the altar. और उसके बाद में हम वेदी पर जाते हैं. Imagine Jesus is the baptizer. With the Holy Spirit and with fire, and there's fire on the altar, and now we're going to the altar of God. आप कल्पना कीजिए कि कैसे उस वेदी पर से वह जो आग है और प्रभु यीशु मसीह वहाँ पर है. Just take a moment. आप उस बात को आप जरा सोचना आरंभ कीजिए. And do something like this. I know you do daily. और आप जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे आप करने का प्रयास कीजिए. Don't you think it's a mystery how we can present our bodies and we're worshiping God? और क्या ये एक भेद नहीं है कि हम अपने आप को वेदी पर चढ़ाए और हम उसके द्वारा प्रभु की आराधना करें? You mean I present my body just as I am? This isn't about presenting my spirit, this is presenting my body. और यहाँ पर वहां हम देखते हैं कि हमें हमारे शरीरों को चढ़ाने के बारे में लिखा है कि जीवित बलिदान के रूप में शरीरों को चढ़ाने के बारे में. Romans 12:1, we present our body as an act of worship. और रोमियो 12:1 में देखते हैं आराधना, यही हमारी सच्ची आराधना जो हमारे शरीरों को हम चढ़ाते हैं. You want to worship God? Just present your body, your members afresh to God. और आप प्रभु की आराधना करना चाहते हैं, आप अपने आप को प्रभु की उपस्थिति में नई रीति से आप सौंप दीजिए. And according to those theologians, that Pauline prayer was a daily prayer. और पॉलस की वो जो प्रार्थना हर दिन प्रार्थना करने की निरंतर प्रार्थना है. Come on, let's go to the altar. आइए हम वेदी के पास. Let's present our members. Let's present our bodies. और हमारे शरीर के अंगों को हम उस वेदी पर अर्पित करें. Let's worship the Lord. आइए हम प्रभु की आराधना करें. Let's receive the fire from the altar. और उस वेदी पर से उस आग को संगारे को हम स्वीकार करें. We come to worship you, Lord. और प्रभु आपकी आराधना करने के लिए आते हैं. We don't understand how with our bodies. प्रभु जी हमारे शरीर से कैसे करना है हमको समझ में नहीं आता. With our imperfect bodies, but we come to do what the Bible said and we worship you. We give you our bodies afresh. We give you our members and we come with fresh repentance. और प्रभु जी ask for fresh forgiveness. आज रात को प्रभु जी हम जैसे हैं वैसे हम अपने आप को आपके सम्मुख हम लेकर आते पिता और हम मिलकर प्रार्थना करते पिता एक ताजा अभिषेक के लिए एक गहरे मन फिराव के लिए प्रभु जी हम अपने आप को उपलब्ध करते हैं. As we step
daily into the altar. Let the fire of God on the altar cleanse and consume every aspect of uncleanness. और प्रतिदिन प्रतिदिन जब अपने आप को उस वेदी पर चढ़ाते होने देने पाए कि पवित्र आत्मा हमारे अंदर से उन अशुद्धियों को जलाने पाए. In Jesus' name. यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं. Just take a moment, just wait upon the Lord, receive that fire from the altar. और उस वेदी पर से उस आग को स्वीकार कीजिए. Are you fully surrendered? Am I fully surrendered? क्या हम पूर्ण रीति से आज रात अपने आप को सौंप पा रहे? क्या हम समर्पण भाव में बैठे? Is there an area the Holy Spirit has been putting his finger on and saying, you need to deal with this, you need to surrender this to God afresh? क्या आपके जीवन में ऐसा कोई क्षेत्र है जहां पर पवित्र आत्मा कह रहा है कि तुझे भी पूरी रीति से सौंपना बाकी है, समर्पित होना बाकी है? तो नई रीति से अपने आप को आज रात आप समर्पित कीजिए. Just ask the Lord now the fresh fire from the altar of God. प्रभु से कहे, प्रभु आपकी वेदी से एक ताजा अंगारा, एक नया अंगारा मेरे जीवन में आने का. Yes. Hallelujah. Hallelujah. I'm feeling the cleansing, and I know I can see in my spirit people's lips being touched by fire. Atma mein mehsoos kar pa raha hoon. Prabhu kaiyon ke honton ko chhu raha hai. I can see people being cleansed. Aur main dekh raha hoon ki log change ho rahe hain. By the fire of God. Parmeshwar ki aag ke dwara. Even family situations which are contentious are being burnt right now with the fire of God. और परिवारों में जो मतभेद है, दूरियां हैं, आज आत्मा की आग के द्वारा वो दूरियां समाप्त होने पाए, परिवारों में एक बहाली आपकी ओर से आने पाए. I can see somebody in a family situation, argumentativeness is being burnt by the fire of the living God right now. और आपके परिवार में तर्क वितर्क का वो जो मन है, वो जो बातें हैं, वो जो आदतें हैं, पवित्र आत्मा की आग के द्वारा भी जाने पाए. The Bible says our God is a consuming fire. और वचन कहता है कि हमारा परमेश्वर आग, एक आग के समान है जो भस्म करने वाली आग है. Receive fresh fire. उस ताजे आग को अभी इसमें स्वीकार कीजिए. Thank you, Lord. I have a word for somebody who's a preacher, somebody who's a teacher. The reason why you are feeling so invigorated, so touched in this program now, in this moment. आज रात प्रभु का वचन किसी के लिए आ रहा है. आप शिक्षक होंगे, आप प्रचारक होंगे. आज रात पवित्र आत्मा आपको स्पर्श कर रहा है. It's not because so much of the preaching, but the demonstration of the Holy Spirit touching you, touching your heart. आपने बहुत प्रचार किया उस कारण से नहीं, लेकिन पवित्र आत्मा अपने आप को प्रकट करना चाहता है, वो आपको स्पर्श करना चाहता है, इसलिए आज रात वो आपको छू रहा है. And the Lord said, don't only preach, don't only teach,
but wait. Get your people to wait upon the Lord. Let your people receive the demonstration. Let them receive the power, and then they will be changed, not just by the word, but by the word and the spirit. आज रात को प्रभु कह रहा है कि बाट जो होना है, बाट जो होने के द्वारा, बाट जो होने के द्वारा पवित्र आत्मा का प्रकटीकरण होगा, केवल बातें नहीं, लेकिन सामर्थ का प्रकटीकरण परमेश्वर प्रकट करने जा रहा है. And I'm speaking to somebody, the Lord said, trust the Holy Spirit and go out further, go out deeper than you have ever done before with the people. और प्रभु कह रहा है कुछ लोगों से, आज रात को प्रभु पे भरोसा करते हुए, विश्वास के कदमों को आगे बढ़ाए, आप खड़े हो जाए, प्रभु अद्भुत तरीके से लोगों के जीवन में आपको इस्तेमाल मिलने जा रहा है. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Well, the fire of God is here. परमेश्वर की आग आज रात यहाँ है. But it's not just for today. केवल आज के लिए ही नहीं प्रियो. We're to go and ask again tomorrow. कल भी हमें उस आग को मांगना है. And we're to ask the next day, and we're to ask every day. प्रतिदिन प्रतिदिन हमें उस आग की जरूरत है. John Wesley used to pray, Lord, set me on fire and let the people watch me burn. और John Wesley अक्सर इस प्रकार से कहते थे, प्रभु तू मुझे जला दे और लोग मुझे जलते हुए देखने पा. Hallelujah. Hallelujah. Let me just go through some more points and we'll see. I would do a very short overview. और कुछ बातें और जल्दी से मैं बताना चाहूंगा. Okay, so we do have the fires of judgment. और न्याय का आग के बारे में हम देखते हैं. We do have in the Bible where God says he will make his ministers flames of fire. और हम देखते हैं वहां पर वह कहता है कि वो अपने दूतों को आग के समान वो बनाएगा. And we have Daniel and Shadrach, Meshach and Abednego. We have them in a human fire. और हम देखते हैं दानियल, शद्रक, मेशक, अबेदनगो मनुष्य निर्मित उस आग की भट्टी में फेंके जाते हैं. In Jude 23 he says snatch some from the fire, so we have a demonic fire. और यहूदा 23 में हम देखते हैं झपटकर आग की झील में से निकालने के बारे में हम देखते हैं. Revelation 13:13 he said that the beast will be breathing out fire, demonic fire. और प्रकाशित वाक्य 13:13 में हम देखते हैं कि वह जो अजगर होगा वह आग को बरसाएगा. We of course we have the fires of hell. और नरक की आग के बारे में हम बाइबल में देखते हैं. We have Jesus teaching about that. और उसके बारे में यीशु की शिक्षाओं को हम देख पाते हैं. And then we have the lake of fire. उसके बाद आग की झील के बारे में हम देखते हैं. Now I can't touch on all of those tonight. अब सारी बातों को मैं आज रात नहीं बोल पाऊंगा. Amen. But I want to talk about this one. मैं एक बात बोलूं. The fires of judgment. न्याय की आग. When you're thinking about fire in heaven. और जब आप स्वर्ग में उस आग के बारे में सोच रहे थे. And it talks about Jesus, and this is in the scripture where it talks about Jesus in Mark 9:43. और मरकुस यीशु समाचार 9वां अध्याय उसके 43वें पद में. He was coming into Samaria, and the Samaritans rejected him. और हम देखते हैं जब यीशु समरिया की ओर आता है, समरिया के लोग उसे इनकार करते हैं. And you remember the disciples turned to Jesus and said, shall we call down fire from heaven? और हम देखते हैं कि वहां पर चेले यीशु से कहते हैं, क्या हम स्वर्ग से आग उतार दें? And Jesus told them, you don't know what spirit you are of. और यीशु ने उनसे कहा, तुम्हें नहीं मालूम तुम कौन सी आत्मा में ये बातें बोल रहे हैं. It does indicate that the disciples must have had teaching about fire. Otherwise, how did they know there was fire in heaven? How did they know that they could call down the fire with the master's permission?
और उस Samaritans. और उससे हम ये समझ पाते हैं कि चेलों को इस स्वर्ग के अग्नि के बारे में यीशु ने सिखाया होगा, अन्यथा वो कैसे कह पाते कि हम स्वर्ग से आग उतार देते हैं समरियों के ऊपर. Amen. And so we can see, and not to go into it too deeply tonight, but there is a fire of judgment. और हम यहाँ पर न्याय की आग के बारे में देख पाते हैं. If we're going into the book of Revelation, यदि हम प्रकाशित वाक्य में जाएं, in chapter 20, when the nations come against Jerusalem, they come against Israel. और 20वें अध्याय में हम देखते हैं जब विश्व समुदाय इज़राइल के खिलाफ एकत्रित होगा. And it's a very interesting thing because it said in this modern warfare, it said half of the city, which would be the east of Jerusalem, if you work it out, falls to them. और हम यहाँ पर देखते हैं कि उस युद्ध के अंदर कि कैसे आधा एक पूरा जो भाग है वो उस आग के सम्मुख आ जाएगा. It's very interesting, you know, with heat-seeking missiles, and where the Americans and probably other nations fire a missile into enemy territory, and it will go through the building seeking the person's heat. और आप देखिए कि आज आधुनिक युद्ध प्रणाली के अंदर ऐसे मिसाइल्स बनाए गए हैं जो एक शत्रु राज्य जब भेजता है वह लोगों को पता कर उन पर हमला करता है, लोगों के अंदर की गर्मी को पता करके उन पर हमला करने के लिए इस प्रकार की मिसाइल आधुनिक बनाई गई है. Not the blanket bombing, but the laser guided missile bombing. और वो लेसर के द्वारा संचालित की जाने वाले मिसाइल्स होती है जो उसके जहां पर उसको केंद्रित किया जाता है वहीं पर जाकर वो उसको टकराता है. What a situation! Half the city falls and half the city remains. आप देखिए एक शहर के आधे लोग गिर रहे हैं मिसाइल के हमले में, आधे लोग बच जाते हैं. In modern warfare, they're even told, "Don't blow up the religious buildings. Don't blow up the mosques. Don't blow up the church. Don't blow this up. That's a sacred, you know, historical artifact. We're going to blow things up, but we're not blowing those up." और आज आधुनिक युद्ध शैली के अंदर इस प्रकार की तकनीक उनके पास में है कि जो इमारत गिरानी है केवल वही गिराई जाए और किसी इमारत को नुकसान न पहुंचे, इस प्रकार से वो युद्ध प्रणाली विकसित है. You know, in the United Nations, they made a resolution 666. It's 660. As a resolution that Israel must give up the east of Jerusalem. I wonder. और अमेरिका के अंदर इस प्रकार से एक रेजोल्यूशन बनाया गया है कि इज़राइल अपना पूर्व का भाग वो छोड़ देवे. Whether they're enforcing that resolution to take back the east of Jerusalem. और यरूशलेम का पूर्वी भाग के ऊपर अपना अधिपत्य जमाने के लिए उन बातों का इस्तेमाल वे कर रहे हैं. At that time, why would they only take half the city? और उस समय वो आधा नगर ही क्यों लेंगे? And then he says that when the nations are there, he said, fire comes down from heaven. और हम वहां देखते हैं कि स्वर्ग से आग उतर आएगी. You imagine now there is a fire in heaven. आप कल्पना कीजिए स्वर्ग में एक आग है. This particular fire is the fires of judgment. और ये न्याय की आग है जो वहां पर आ रही है. God supernaturally decides that he's going to deal with this situation with these nations that have come against the beloved city of Israel, the beloved Jerusalem, and he deals with them by fire. और हम देखते हैं परमेश्वर उन समूहों के जो यरूशलेम के खिलाफ खड़े हुए हैं उन पर वो अपनी आग को उतारता है और उसको आग के द्वारा वो नाश करता है. It is not so far-fetched, my brothers and my sisters. Listen to me very carefully. When somebody yeah, go ahead, bro. प्रियो, ये आसान नहीं है, ये गंभीर मुद्दा है. ध्यान से आप उसे सुनिए. When somebody opposes you, जब कोई आपके विरोध में बोलता है उस समय, if you don't forgive them and bless them, they can die. यदि आप उन्हें क्षमा ना करें,
आप उन पर आशीष की प्रार्थना न करें तो उनके जीवन में मृत्यु आ सकती है. I've seen it again and again where people have opposed the men and women of God have ended up in terrible situations. और मैंने देखा है ऐसे बहुत सारे लोगों को जो प्रभु के दासों के प्रभु के लोगों के खिलाफ उन्होंने कदमों को उठाया और उनके जीवन में बड़े संकट में विपदा में फंस गए. I'm not sure if I told you but this there was an elder that split my church and in the end the dealings of God came to him. और हमारी कलीसिया के अंदर एक व्यक्ति ने गड़बड़ी की कलीसिया को दो भाग कर दिया लेकिन परमेश्वर का दंड उस व्यक्ति के ऊपर आ गया. His son was taken into hospital. उसका बेटा अस्पताल में ले जाया गया. And when he was in hospital, I was praying for him. और जब अस्पताल लेकर गए उसे मैं उसके लिए प्रार्थना कर रहा था. And the Lord told me one night when I was praying for him that he had died. और जब मैं प्रार्थना करता प्रभु ने मुझे बताया कि उसकी मृत्यु हो चुकी है. And I was crying out to God and I was saying, God, do not count this man's sin against his son. Do not take the boy. और मैं प्रार्थना करने लगा प्रभु इस व्यक्ति का पाप उसका लेखा उस बेटे के ऊपर मत डाल उसके जीवन को तू मत ले. Do not let the enemy take the boy. और शत्रु उस बेटे को अपने कब्जे में न करने पा. And I was shedding tears and I was crying for this boy. और मैं आंसुओं के साथ में उस व्यक्ति के लिए जवान के लिए प्रार्थना कर रहा था. A beautiful young man. एक सुंदर जवान व्यक्ति. And in the story was like this. He did die and he was medically resurrected. और मैं आपको बताऊं उसकी मृत्यु हुई लेकिन अद्भुत तरीके से प्रभु ने उसे पुनः जिलाया. You know with the crash equipment. और अद्भुत तरीके से उसे उसका श्वास जो बंद हो गया था उसे वापस श्वास प्रदान कर दिया गया. A few months later I saw him in the town. और कुछ महीनों के बाद में नगर में मेरी उससे मुलाकात हुई. And we had a good conversation, a beautiful young man. और आपस में जब हमने बातचीत की. I want to say something that's very very far, very deep. और एक गहरी बात मैं आपको बताना चाहूं. If you don't deal with your enemies in the right way, और यदि आप आपके शत्रुओं के साथ में यदि आप उनको क्षमा ना करो तो the fire of God can come upon them. परमेश्वर की आग उन पर उतर सकती है. The dealings of God can come to them in a way you wouldn't want. परमेश्वर का हाथ बड़े ही गहराई के साथ में उनके ऊपर आ सकता है. I've been in a prayer meeting sometimes when I listen to some Christians praying about somebody who's hurt them, somebody who's betrayed them, somebody who's done nasty things to them. और मैं कई सभाओं में गया हूं और लोगों को मैंने देखा है अन्य लोगों के लिए प्रार्थना करते विशेष करके ऐसे लोगों के लिए जिन्होंने उनके खिलाफ बुरा किया है जिन्होंने उनको सताया है उनके खिलाफ योजनाएं बनाई है ऐसे लोगों के लिए प्रार्थना करते हुए. And they're praying with anger. और वे क्रोध के साथ में प्रार्थना करते हैं. And I heard them, God deal with them. और मैंने उनकी प्रार्थना के शब्द सुना प्रभु तू उन पर मुकदमा कर. It's like they want God to cut their legs off. और आप चाहते मानो ऐसा लगता है कि उस प्रार्थना में कि प्रभु आए और उसका पैर काट दे. And according to the Bible it says if you do that you know not what spirit you are of. और बाइबल क्या बता रही है यदि आप इस प्रकार से प्रार्थना कर रहे हैं तो आपको समझना है कि आप कौन सी आत्मा से प्रार्थना कर रहे हैं. Jesus said pray for those who despitefully use you. और यीशु मसीह ने कहा उनके लिए प्रार्थना करो जो आपको धोखा देते हैं. He said, pray and bless them. और प्रभु ने कहा तू उन पर आशीष की प्रार्थना कर. Romans 12:14 he said, bless and do not curse. और रोमियो 12:14 में हम देखते हैं आपको आशीष की प्रार्थना करनी है श्राप की नहीं. With the authority we have. जो अधिकार हमारे पास में प्रभु ने दिया उस अधिकार का इस्तेमाल करके. We can forgive. हम क्षमा कर सकते हैं. You know when the armies came to take the prophet and he was with his servant and the army was surrounding them and then the servant could see was the armies. और हम देखते हैं बाइबल के अंदर एलिशा के जीवन के अंदर जब सेना ने चारों ओर से घेर लिया और वो जो दास है
उसको केवल लोग सेना ही दिखाई दे रही थी. But the prophet saw the armies of the Lord. लेकिन प्रभु का दास एलिशा क्या देख रहा है? यहोवा की सेना को देख रहा है. And you imagine when the armies of the Lord dealt with that army on the ground. और आप देखिए जब परमेश्वर की सेना ने मनुष्यों की सेना के साथ में युद्ध किया. You remember the story, they were blinded. आप क्या देखते वहां पर? वहां हम पाते कि प्रभु ने उन्हें अंधा कर दिया. And the servant was saying, shall we kill them? और उस दास ने बोला क्या आओ अब हम इन्हें मार डाले. And the prophet said no, and he took them, I think, into Samaria and fed them. और अब देखते हैं एलिशा उन्हें लेकर गया और उन सबको भोजन प्रदान करवाया. When you know your authority, you can be kind. और जब आपको मालूम होता है कि प्रभु ने आपको एक अधिकार के क्षेत्र में रखा है, आपको दयालु बनना है. When you know your authority, you can forgive. और जब आप अधिकार के क्षेत्र में हैं, आपको क्षमा करना है. You can bless. आप लोगों पर आशीष बोली. With understanding. समझ के साथ में. If you don't. यदि आप नहीं करो तो. Potentially that person can die. हो सकता है उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाए. I just want to pray into this one. This is for somebody. और आज रात प्रभु किसी व्यक्ति से बातचीत कर रहा है. मैं आपके लिए प्रार्थना करना चाहूँ. I started to pray for that person who split my church, and although he's been through much. और मैं उस व्यक्ति के लिए जिसने मेरी कलीसिया में गड़बड़ी की थी, कलीसिया को दो भाग किया, उसके लिए वचनों के आधार पर प्रार्थना करने लगा. God has spared him. परमेश्वर के दया के लिए प्रार्थना कर रहा था. Because I said to the Lord, Lord, don't hold his sin against him. Let this be to my account. और मैंने कहा प्रभु यह पाप का लेखा तो उसके ऊपर मत डाल, मेरे जीवन में ले ले. Can you pray on this one? क्या आप इस प्रकार से प्रार्थना कर पाओगे? The fires of judgment are very real. और प्रियो न्याय की आग वो भी अपने आप में हकीकत है. We have to be those who forgive and be like Jesus, or else there can be judgment falling. अतियो हमें यीशु के समान बनना है, क्षमा करने वाला व्यक्ति हमें बनना है, अन्यथा प्रभु का न्याय आएगा. And people can die because they opposed us. और लोगों की मृत्यु हो सकती है क्योंकि वे हमारे विरोध में बोलते हैं. Maybe you've already done this, but say, Father, we forgive them. और आपको ये प्रार्थना जो आपने कई बार सुनी है दोहराने के, पिता आप इन्हें क्षमा कीजिए. They know not what they are doing. उन्हें नहीं मालूम वे क्या कर रहे हैं. And Father, we bless them. और पिता हम उन पर आपकी आशीष की घोषणा करते हैं. And we claim the promise, all things working together for good. और प्रभु जब उस वायदे को बोलते कि सारी बातें मिलकर भलाई ही को उत्पन्न करती है. For those who love God and are called according to His purpose. उनके लिए जो उससे प्रेम करते हैं और उसकी योजना के आधार पर बुलाए गए हैं. We release a blessing. और प्रभु जिस आशीष की घोषणा हम करते हैं. To them and to their families. उन पर उनके परिवारों पर. We release a blessing to the governments. और प्रभु जी आपके आशीषों की घोषणा सरकारों पर हम करते हैं. To the local community leaders. और स्थानीय अगुओं के ऊपर हम उस विश्वास की घोषणा हम करते हैं. We refuse to curse. प्रभु जी हम उनके खिलाफ दंड की बात नहीं कहेंगे. We refuse to be of the wrong spirits. और हम गलत आत्मा से नहीं चलेंगे. We refuse to want judgments. और प्रभु जी हम अब मुकदमे की बात नहीं करेंगे. We refuse to want judgment of fire. We refuse to be of the wrong spirit. और प्रभु जी गलत आत्मा के नियंत्रण में हम ना रहेंगे, ऐसा हम आपके सम्मुख इंकार करते हैं. Hallelujah. Just do a little business with God. आइए हम प्रभु से प्रार्थना में बने रहें. It's amazing though, and you probably heard this, but the fire of God did come to Samaria. और हम देखते हैं सामरिया के अंदर प्रभु की आग उतरी थी. When Jesus was talking to the woman at the well, and then the awakening of God or the revival of God came into Samaria through her testimony, and the fire of God came down in Samaria.
और हम देखते हैं सामरिया में जब प्रभु यीशु मसीह उस स्त्री के साथ में बातचीत कर रहे थे, वहां पर वो आग उतर आई और वो बहन जाकर कईयों को उसने प्रभु के बारे में बोला और उसके द्वारा पूरा नगर वहां पर इकट्ठा हो गया, वहां पर वो स्वर्ग आग उतर आई थी। Why? Because Jesus was of the right spirit. क्यों? क्योंकि यीशु सही आत्मा के द्वारा संचालित था। And he lives in us. और वह मुझ में और आप में रहता है। By the power of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा की सहायता के द्वारा। And we want your spirit to be ruling us, Lord, in that way. और प्रभु जी हम चाहते हैं आपकी आत्मा उसी रीति से हम में निवास करने पा। We ask for mercy for our nation. प्रभु जी हमारे राज्य के लिए, हमारे देश के लिए हम शांति और दया की घोषणा करते हैं। For our cities and towns and communities. और प्रभु जी हमारे नगरों के लिए, समूहों के लिए, समुदायों के लिए प्रभु जी। We don't ask for judgment, Lord, we ask for mercy. प्रभु जी हम उन पर आपके न्याय को या मुकदमे को नहीं, लेकिन आपके अनुग्रह को मांगते हैं। Let the move of God go deeper now. और प्रभु जी आपकी आत्मा का चलन गहराई में होने पा। In the name of Jesus. यीशु मसीह के नाम से। Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. How are we doing on the time, Pastor? Yes, Pastor. Amen. Amen. Shall we rest there? If you wish to go ahead, if the Lord is leading you, you can go ahead. We are sitting here. Here in India, it's middle of the night, 2 a.m. Oh, wow. 1:30 a.m. Let me pray a blessing. I believe that the Lord has spoken. I believe that, God is speaking to hearts and ministering to hearts and encouraging hearts. मैं विश्वास करता हूं कि प्रभु आप में से कईयों से आज रात बातचीत किया। आपको प्रभु प्रोत्साहन की आत्मा से प्रभु ने आपको भरा है। I do just want to finish. Because I sense that somebody is in the fire, like Shadrach, Meshach, and Abednego were in the fire. और जैसे शद्रक, मेशक, अबेदनगो को आग की भट्टी में डाला गया था, वैसा कोई उस आग के अनुभव से गुजर रहा है, इसलिए मुझे बांटना जरूरी है। I've been there. मैं ऐसी अवस्था में था। If you've been there, you know what I'm talking about. यदि आज आप उस अवस्था में तो आप समझ पाओगे कि मैं क्या कह रहा हूँ। That's human fire. और वो मनुष्य के द्वारा जलाई गई आग थी। But it's a destructive fire. और वो नाश करने वाली आग है। It's not ordered by God. और वो प्रभु के द्वारा नियोजित नहीं है। And when I got into that fire, और जब मैं उस आग में डाला गया, somebody phoned me on the phone in the morning. और किसी ने मुझे सुबह अपने फोन पे फोन किया। They said you're in that fire because of your pride. और उन्होंने कहा कि तुम्हारे घमंड के कारण तुम उस आग में डाले गए। And I went and meditated on the fire that Daniel, Shadrach, and Meshach were in. I meditated on the fire. और मैं उस आग के बारे में सीखने लगा दानियल की पुस्तक के अंदर से। They were not in there because of their pride. वे वहां पर उनके घमंड के कारण नहीं डाले गए थे। They were in there because they refused to compromise. और उन्होंने समझौता न करने का मन बनाया, उस कारण से उन्हें उस भट्टी में डाला गया। Somebody here is in the fire because they refused to compromise. और यहाँ पर कोई है जो आग की भट्टी में से होकर गुजर रहा है क्योंकि आपने निर्णय लिया कि मैं समझौता नहीं करूंगा। And I want to tell you on the authority of what's in my spirit and what the word is saying. Jesus himself is with you in the fire. और आज रात को मैं आपसे कहना चाहूंगा यीशु मसीह स्वयं आपके साथ उस आग में है। And the only thing that will get burned off of you is the bonds. They were bound. The only thing that got burnt was the bonds. और वो आग और कुछ भी जला नहीं पाएगी, आपके बंधनों को ही वो जला पाएगी। The only thing that will get burned from you is the bonds. और आपके जीवन में जहां पर आपको बांधा गया है, वहां से वो आग आपको बंधन मुक्त कर देगी। When the king called them out of the fire, he promoted them. और जब राजा ने उस आग से उन्हें बाहर निकाला, उसको पदोन्नति दिया। After that, I was in the fire. When I came out, I got promoted. और जब मैं आग में था, लेकिन जब मैं आग से बाहर निकाला गया, मेरे जीवन में नए एक ऊंचाइयों पर मुझे स्थापित किया गया। And I want to encourage you. और मैं आपको उत्साहित करूं। In that fire,
when Jesus brings you out of the fire, you will be promoted. और आज आप उस आग की भट्टी में से गुजर रहे हैं, यदि प्रभु आपको वहां से बाहर निकालेगा, आपको एक उन्नत स्तर पर प्रभु स्थापित करेगा. Just lift your hand a moment and take courage, my brother. अपने हाथों को उठाइए और हिम्मत को पाइए, प्रभु से हिम्मत को पाइए. If you are in that human fire, as it seems, of course, no human being lighted a fire around you, but it's like a fire. और आपकी परिस्थिति, आपको लग रहा है कि अग्निमय परिस्थिति, आपको समझ में नहीं आ रहा करना क्या है. I release courage to you. आप में हिम्मत की घोषणा मैं करता हूं. You are there because you refuse to compromise. और आज आप इस हालात में केवल इसलिए क्योंकि आपने समझौता करने से मना किया. And because of that, the angel of the Lord Jesus himself is standing in that fire with you. और उस आग में परमेश्वर का दूत आपके साथ में खड़ा हुआ है. You will not be burned. आप भस्म नहीं होंगे. Not even the smell of smoke will be upon you. और आपके शरीर के जलने के, त्वचा के जलने की गंध भी नहीं आएगी. Only the bones will be burnt. केवल वे बंधन जलेंगे. And now the King of Kings and the Lord of Lords commands you to come out of the fire. और अब परमेश्वर जो राजाओं का राजा सेनाओं का यहोवा है, वो आपको आज्ञा देता है उस आग की भट्टी से बाहर निकलने के लिए. Just lift your hand and be ready to receive deliverance and receive promotion. और अपने हाथों को उठाकर प्रभु से उस पदोन्नति को स्वीकार कीजिए, एक विस्तार को स्वीकार कीजिए. This was supernatural from beginning to end. There was nothing natural about this. This was a supernatural deliverance. और प्रियो यहां पर एक अलौकिक छुटकारा है, एक अलौकिक छुटकारा जो प्रभु की ओर से आपके जीवन में. Be delivered in Jesus' name. यीशु के नाम में छुटकारे को पाए. Be promoted in Jesus' name. यीशु के नाम में पदोन्नति को पाए. For the glory of God. परमेश्वर की महिमा के लिए. Receive it now. अभी स्वीकार कीजिए. In Jesus' name. यीशु के नाम में. And Holy Spirit, I pray that you'll just breathe afresh. और पवित्र आत्मा में मांगता हूं कि हर एक के ऊपर ताजी रीति से बहने पा. I know some of your servants, some of your sons and daughters are wounded and some of them are tired. I pray that you would heal them and I pray you would strengthen them. और प्रभु जी, जो लोग थके हुए हैं, जो लोग बेबसी में, जो लोग निराशा में हैं, वो जो लोग जख्मी हैं पिता, आप उनकी हिम्मत को बढ़ाइए, उन्हें प्रोत्साहित कीजिए. I know some of them have suffered some reversals. और प्रभु जी, जीवन के अंदर असफलताओं में से होकर कुछ लोग गुजर रहे हैं. I command the reversal to change now. और प्रभु जी, मांगते हैं उनके जीवन के अंदर आपकी ओर से एक अनुकूल हवा बहने पा. And fresh advancements to be made. और नए रास्ते उनके लिए खुलने पा. Fresh territories be taken. नए स्थान को अपने कब्जे में लेने पा. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, I bless you. और प्रभु यीशु मसीह के नाम में हम आशीष की प्रार्थना करते हैं. You will go to bed under the anointing this night. आज रात अभिषेक के साथ में आपके बिस्तर में आप जाओगे. And you will dream. आप सपने देखोगे. And you will see angels. आप स्वर्गदूतों को देखोगे. You will feel the wind of the Spirit of God. आप परमेश्वर की आत्मा की उस हवा को अनुभव करोगे. And the fire of God. प्रभु की आग को. Rise up, उठ खड़े होने पा, and enter into the new move of God. और पवित्र आत्मा को उस नए चलन के अंदर आज रात आप कदम रखिए. In Jesus' name, यीशु के नाम में मांगते. Amen. Amen. God bless you, sir. God bless you. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Thank you so much, Apostle David Lamb. Thank you for taking this effort to bless us with the Word of God, and we are so blessed. Thank you. Hallelujah. Thank you for that fire. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Amen.